कभी दिल से आवाज आई, मैं किसी लायक नहीं हूं, मुझसे कुछ नहीं होगा। तो रुकिए, बाइबल कहती है परमेश्वर निर्बल को बल देता है और दुर्बल को सामर्थ्य से भर देता है। यशाया 40:32। तुम्हें परफेक्ट नहीं बनना, तुम्हें बस तैयार रहना है। यीशु ने मछुआरों को चुना, राजाओं को नहीं। कमजोरों को उठाया और टूटों को उपयोग किया। अगर आप भी कभी खुद को बेकार या कम समझ चुके हैं तो लाइक कीजिए, शेयर करें किसी ऐसे को जो हिम्मत हार रहा है, और कमेंट करें जीसस आई लव यू। हर दिन विश्वास को जगाने वाले वचनों के लिए सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि परमेश्वर सबसे सुंदर चीजें सबसे टूटे हुए लोगों से बनाता है।